Hello and welcome. I am here for delivering a new legal lecture. आज का जो हमारा लीगल लेक्चर का टॉपिक है वो है रिपेयरिंग ऑफ द रेंटेड प्रेमिसेस। सबसे पहले हम आपको ये बता दें, जब कोई प्रॉपर्टी लैंडलॉर्ड टेनेंट को देता है रहने के लिए, रेंट पे देता है, किराए पे देता है, तो ये उसकी ज़िम्मेदारी है कि उस प्रॉपर्टी के जो रिपेयर के मैटर्स हैं वो भी सॉल्व करके दे। ये ड्यूटी है टेनेंट की नहीं है, ये ड्यूटी है लैंडलॉर्ड की। जो किराया देता है उस रहने की जगह का किराया जो लेता है तो उसकी ड्यूटी ये भी है कि उस प्रॉपर्टी की जो रिपेयर है वो करा के दे। देखिए, अगर सिंध रेंटेड प्रीमिस ऑर्डिनरी 79 को अगर देखते हैं, उसका सेक्शन है 12। सेक्शन 12 रिलेट करता है रिपेयर ऑफ द रेंटेड प्रीमिसेस। देखिए, ये अगर कोई एग्रीमेंट नहीं है किसके दरमियान, लैंडलॉर्ड और टेनेंट के दरमियान, कि इस प्रॉपर्टी के ये मैटर्स है, इसको वेट वाश करानी है, कलर कराना है, या कोई वॉशरूम का मसला है, या कहीं से जो भी मैटर्स है, इसका जो मैटर्स आपने वो करने हैं, इसको सॉल्व करने हैं, इसको रिपेयर करानी है, चाहे वो फर्नीचर की है, फिक्सचर की है, किसी चीज़ की भी है, तो एक तो या तो उस एग्रीमेंट के अंदर होना चाहिए। अगर एग्रीमेंट के अंदर है तो सारे मैटर्स ही सॉल्व हैं, फिर तो किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं। अगर ये चीज़ एग्रीमेंट में मौजूद नहीं है रिपेयरिंग के बारे में, तो फिर या तो वो एक रिटर्न नोटिस दे सकता है लैंडलॉर्ड को, भाई ये चीज़ की रिपेयर की ज़रूरत है, आप इसकी रिपेयर करा के दें। इसके बावजूद भी वो इस टच पर, लैंडलॉर्ड टच से मस नहीं होता, वो इसके बावजूद भी वो नहीं करा के देता, रिपेयर नहीं करा के देता, तो फिर जो टेनेंट है उसका राइट बनता है कि वो रेंट कंट्रोलर के पास एप्लीकेशन, कोर्ट में जाए, एप्लीकेशन लगाए रिपेयरिंग के लिए। सेक्शन 12 इसको डील करता है। और वो जब एप्लीकेशन लगाएगा तो रेंट कंट्रोलर उसकी बाकायदा इंक्वायरी कराएगा कमीशन के थ्रू। इंक्वायरी जब हो जाएगी तो और उसके बाद वो फिर ऐसी रिपेयरिंग का ऑर्डर दे सकता है कि इस चीज़ की जो है ना आप रिपेयर। इफ़ नो एग्रीमेंट देन द रेंट कंट्रोलर मे पास ऑर्डर टू पास ऑर्डर कर सकता है फॉर रिपेयरिंग एंड एक्सपेंसेस विल बी डिडक्टेड फ्रॉम द फ्यूचर रेंट। और वो रेंट कंट्रोलर जो है कोर्ट ऑर्डर करेगी कि इस चीज़ की रिपेयर कराई जाए, और जो उस पर एक्सपेंसेस आएंगे कि भाई उसके फ्यूचर के रेंट से उसको डिडक्ट कर दिया जाए। ये अख्तियार है रेंट कंट्रोलर का। अगर लैंडलॉर्ड खुद नहीं करके जाता, रिपेयरिंग नहीं कर सकता, तो किराएदार कोर्ट के थ्रू उसकी रिपेयरिंग के लिए जा सकता है। अब देखिए, रिपेयरिंग का ताल्लुक किराया बढ़ाने से नहीं है, कि ये नहीं है कि चूँकि ये नहीं हो रही तो मैं इसका किराया बढ़ा दूँ, ये रिपेयरिंग का मैटर था तो इस बेस पर वो रिपेयरिंग के लिए वो ये नहीं कह सकता, किराया नहीं बढ़ा सकता। कि मालिक मकान मुकर्रर मुद्दत में रिपेयर ना करे तो फिर ऑफकोर्स तो फिर रेंट कंट्रोलर जो है वो इसका ऑर्डर करेगा, और उसके तरीके से करने के बाद, जो इन्वेस्टिगेशन करने के बाद, इंक्वायरी करने के बाद, वो बाकायदा तौर पर उसकी रिपेयर करा के देगा। उसके लिए रूलिंग भी है 2021 CLC पेज 98 सिंध, उसमें ये कहा गया 2021 CLC 98 सिंध। ये तो आज का टॉपिक। इजाज़त दीजिए। हैव अ नाइस डे। अल्लाह हाफिज़।